हेलो दोस्तों, हमारे आयुर्वेद नुस्खे हिंदी चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज जो हम आपसे आयुर्वेद नुस्खे शेयर करेंगे वो ये है कि आप सर्दी, जुकाम, नज़ला, खांसी जैसी बीमारियों से कैसे बचें। इस नुस्खे में आप इन तमाम प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। पहले दोस्तों, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि अगर आपने हमारा चैनल आयुर्वेद नुस्खे हिंदी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जो हमारी तमाम वीडियो आपको प्रोवाइड हो सके। तो चलिए अब देखते हैं कि इस नुस्खे को तैयार करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। 1 गिलास गुनगुना पानी, काली मिर्च, दालचीनी और शहद। अब हम देखेंगे कि इस नुस्खे को तैयार कैसे करना है। सबसे पहले हम दालचीनी को बारीक पीस लेंगे, लाइक पाउडर बना लेंगे। फिर हम इस दालचीनी के पाउडर को लगभग 1 चम्मच को गुनगुने पानी के गिलास में डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर 1 चम्मच शहद लेंगे और इसे भी अपने गिलास में डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे। ठीक है। इस ड्रिंक को अगर आप यूज़ करते हो तो आप अपने कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल में रख सकते हैं, और अगर हृदय रोग से संबंधित बीमारी आपको है तो इस ड्रिंक को यूज़ कर आप इस प्रॉब्लम से भी छुटकारा पा सकते हैं। ठीक है दोस्तों। अब नंबर 2, इसमें आपने काली मिर्च को पीसकर उसका पाउडर बनाकर इसी ड्रिंक में जो हमने तैयार की होगी इसी ड्रिंक में मिक्स करना है। ठीक है। और अच्छे से सारे मिश्रण को मिक्स कर लें। इसको सेवन करने से आपकी पुरानी से पुरानी खांसी, सर्दी, जुकाम, नज़ला जैसी बीमारियां आराम से ठीक हो जाएंगी। ठीक है। इसको आप मॉर्निंग में यूज़ कर सकते हो, जब आपको ये प्रॉब्लम्स लगे तब भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप इस ड्रिंक का डेली यूज़ करते हो और कैंसर की फर्स्ट स्टेज पर हो तो इससे आपको कैंसर जैसी बीमारी से भी छुटकारा मिल सकता है। इतनी ज़बरदस्त ड्रिंक है दोस्तों ये। तो इस ड्रिंक को यूज़ करें और हमारे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कर दिया कीजिए। ठीक है। हमारी इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों, फिर मिलेंगे एक नए आयुर्वेद नुस्खे के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।